उत्तर बिहार से गुजरने वाले कई ट्रेनों के समय में हो सकता है बदलाव। जो ट्रेनें उत्तर बिहार से गुजरती हैं उनमें कई ट्रेनें की टाइमिंग बदलने की बात सामने आ रही है। मिली जानकारी के मुताबिक 1 जुलाई से रेलवे बोर्ड द्वारा ट्रेनों की नई टाइमिंग जारी की जाएगी। फिलहाल ट्रेनों के समय के आकलन में रेलवे बोर्ड के साथ जोनल और मंडल स्तरीय अधिकारी जुटे हुए हैं। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक हाजीपुर मुजफ्फरपुर जंक्शन से खुलने और गुजरने वाली करीब 2 दर्जन ट्रेनों के समय सारणी में बदलाव की संभावना जताई गई है। इन ट्रेनों में सप्त क्रांति, वैशाली सुपरफास्ट, बाघ एक्सप्रेस, बिहार संपर्क क्रांति, क्लोन जैसे कई ट्रेन शामिल हैं।